हाय फ्रेंड्स, एम ऑटोमोबाइल में आपका स्वागत है। ये एक पोलो कार है। इसका प्रॉब्लम क्या है, हम एसी ऑन करते हैं तो ब्लोवर चालू होता है तो इसमें आवाज़ आता है टक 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 टक। वो आवाज़ आपको बताएंगे कहाँ से आता है। तो पहले स्विच ऑन करते हैं। ये देखिए स्विच ऑन हो गया। अभी स्विच ऑन करने के बाद इसका ब्लोवर चालू करेंगे। ये ब्लोवर चालू किया। ब्लोवर चालू जैसे ही करते हैं, ये देख सकते हैं आवाज़ आ रहा है। ये इसमें आवाज़ आता है, वो चेक करेंगे ये आवाज़ कहाँ से आता है। तो चेक करके बताएंगे आपको उसके लिए क्या करना पड़ता है। तो इसका लोअर का आवाज़ चेक करने के लिए सबसे पहले हमें ये ग्लो बॉक्स ओपन करना पड़ेगा। ग्लो बॉक्स खोलने के बाद उसको ब्लोअर देखेंगे कहीं फंस रहा है, क्या हो रहा है इसमें, वो सब चेक करेंगे। तो सबसे पहले इसका ग्लो बॉक्स ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसको पूरा बाहर निकालेंगे, क्योंकि इसके पीछे ही ब्लोअर मोटर लगा रहता है। तो इसे बाहर निकालने के लिए अपना इधर एक स्क्रू रहता है और 3 स्क्रू इधर ऊपर रहते हैं, और अपना एक स्क्रू इधर यहाँ पे रहता है। इधर ऊपर की साइड थोड़े 5 स्क्रू आते हैं टोटल। ये स्क्रू खोलेंगे पहले, तो फिर नीचे भी 2 स्क्रू रहते हैं। ये खोल करके इसको निकालेंगे। ये देख सकते हैं इसके 5 स्क्रू ऊपर के खोल दिए हमने। अब स्क्रू खोलने के बाद ये साइड का कवर निकालेंगे। इसका साइड का कवर निकालने के बाद नीचे के 2 स्क्रू खोलेंगे और ये पूरा बाहर आ जाएगा। ये देख सकते हैं नीचे का स्क्रू भी खोल दिया है। एक इधर आता है और अपना एक इधर लगता है। दोनों स्क्रू खोल दिए इसके। अब ये साइड का कवर निकालेंगे। ये कवर निकाल दिया। कवर निकालने के बाद अब इसको पूरा बाहर निकालेंगे। देख सकते हैं इसको बाहर निकाल दिया। अब बाहर निकालने के बाद ये इधर लगा रहता है ब्लोअर मोटर। अब इसको एक बार और चाबी ऑन करके इसका देखेंगे, आवाज़ इधर से ही आ रहा है। चाबी ऑन करेंगे, ब्लोअर ऑन करेंगे, फिर आवाज़ इसका चेक करेंगे। इसका चाबी ऑन कर दिया है और इसका ब्लोअर ऑन करेंगे। ये देखिए ब्लोअर ऑन किया इसका मैंने, और ब्लोअर ऑन करते ही देखिए आवाज़ आना चालू होगी। अभी यही चेक करना है कि ये आवाज़ कहाँ से आ रहा है। अभी इसका ब्लोअर मोटर बाहर निकालेंगे, फिर देखेंगे उसमें कुछ फंसा है क्या है, तो चेक करेंगे पूरा। तो ये देख सकते हैं इसका आवाज़ कहाँ से आ रहा है। ये इधर एक फ्लैप का मोटर लगा रहता है, वो फ्लैप का मोटर से इसका आवाज़ आ रहा है। अभी ऑन करके दिखाते हैं आपको। जैसे ही अपना ये ब्लोअर ऑन किया, एसी भी अपने आप ऑन हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये अपना फ्लैप का मोटर है, ये आवाज़ कर रहा है इसका। देखिए ऑन किया, ये फ्लैप का मोटर आवाज़ कर रहा है। अभी फ्लैप का ब्लोअर बंद करेंगे, एसी बंद करेंगे तो आवाज़ इसका बंद हो जाएगा। ये बंद हो गया। तो इसके लिए इसका इधर सॉकेट आता है एक अपना ब्लोअर मोटर का, और सॉकेट इसका निकाल देंगे तो ये आवाज़ करना बंद कर देगा। सॉकेट निकाल देते हैं। वो मोटर लग रहा है ख़राब हो गया है इसका मोटर, उसके लिए इसका मोटर चेंज करना पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए इसका सॉकेट निकाल देते हैं, उसका आवाज़ बंद हो जाएगा। देख सकते हैं इसका सॉकेट निकाल दिया है। ये इसका सॉकेट है। अभी इसका मोटर काम नहीं करेगा और इसका आवाज़ भी नहीं आएगा। देखिए ब्लोअर ऑन किया इसका, एसी ऑन किया, अभी इसमें से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। वो उसका फ्लैप का मोटर है जो बाहर की हवा फेंकता है और अंदर की हवा फेंकता है। वो असल में उसका मोटर ख़राब है, तो उसे ठीक करने के लिए उसका मोटर चेंज करना पड़ेगा। तो अभी गाड़ी अर्जेंट थी, इसके लिए इसका सॉकेट निकाल के अभी दे देंगे, फिर इसका बाद में इसका मोटर चेंज करेंगे। तो देख सकते हैं अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसा कभी कोई आवाज़ आए तो आप भी इस मोटर को चेक कर सकते हैं ग्लो बॉक्स खोलकर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें।